नाक बोल रहा मैं। नाक बोल रहा मैं। ओ सामने बच्चा खड़ा है। पीछे गई हाँ। वहाँ मत देख लेते तुम प्यार बढ़ा दे खड़ा पड़ा साफ अम्मी तेरी बेटा दुकान से गई किसकी हाँ किसकी स्त्री हमारी और किसकी
ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਮੈਂ ਇੰਦਾ ਕਿਉਂ ਮਾਰੂ ਅੱਛਾ ਨਾ ਉਹ ਜੋ ਮੈਂ आप मुझे अगर नहीं जाने पूरे का तो फोन से चल मैं तू आके सारे सुना बात मैं तो सुनाता दुकान तो भी होगी पूरी को चल मैं बराबर एक चल की रखती है काम ठीक है भैया पता लगा मैंने हम काट करो तो हमारे